ولا حقيقته أصاب من مثله ولا إياه عنا من شبهه ولا صمده من أشار إليه كل معروف بنفسه مصنوع وكل قائم في سواه معلول بتشعيره المشاعر عرف أن لا مشعر له وبمضادة بين الأمور عرف أن لا ضد له وبمقارنة بين الأشياء عرف أن لا قرين له زاد النور بالظلمة والوضوح بالبهمة جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ السولات الأزاليل أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس والطهر حرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم توحید اور شرک کے عنوان پر آپ یہ چوتھی تقریر سماعت فرما رہے ہیں. سلسلہ کلام کا یہ تھا کہ ایک ایسی بحث کو کہ جو یقیناً دور اندیشی کا نتیجہ نہ تھی, چھیڑ دیا گیا اور یہ کہنے کی کوشش کی گئی کہ کہو تو لا الہ الا اللہ, پوری طرح کہو, لا الہ کہنا کفر ہے. اور میں نے عرض کیا اس کی وجہ بنیاد میں جو تھی وہ یہ تھی کہ
کہ خواجہ اجمیری اللہ الرحمن کی رباعی جو مشہور ہے اس کے آخری دو مصرے یہ تھے کہ سرداد ندا دست زردست حسین حقا کے بنا لا الہ حسین. تو کہنے والوں نے یہ کہا کہ لا الہ کہنا گویا سب کا انکار کرنا ہے, دہریت کا اعلان کرنا ہے, خدا ناشناسی کی گفتگو ہے جب تک کہ الا اللہ نہ ہو. تو میں مسلسل کل گفتگو کر رہا تھا کہ مولانا روم نے, سنائی نے, عطار نے اور آخر میں اقبال نے بہت سے مواقع پر صرف لا الہ کو استعمال کیا, اور اقبال کا دعویٰ تو یہ ہے کہ پیش غیر اللہ لا گفتن حیات, غیر خدا کے سامنے لا کہنا ہی زندگی ہے. وہ جو لا الہ پر رک رہا ہے یا لا الہ پر ٹہر رہا ہے وہ کہتا ہے کہ میں غیر اللہ کو دیکھ کے کہہ رہا ہوں کہ ان طاقتوں کو میں تسلیم نہیں کرتا. پیش غیر اللہ لا گفتن حیات, تازہ ہنگامے او کائنات. اسی ہنگامے سے یہ کائنات میں تازگی پائی جاتی ہے. اگر اس لا کی عادت کو ختم کر دیا جائے اور انسان صرف الا اللہ میں رہ جائے تو بہت سی چیزوں کی نفی نہ ہو سکے گی, بہت سی چیزوں کو روکا نہ جا سکے گا, بہت سی چیزوں کو منع نہ کر سکیں گے. تو پیش غیر اللہ لا گفتن حیات, اپنی انفرادیت کو اگر باقی رکھنا ہے تو نہیں نہیں نہیں. حریف نقطۂ توحید ہو سکا نہ حکیم, حریف نقطۂ توحید ہو سکا نہ حکیم. نگاہ چاہیے اسرار لا الہ کے لیے, نگاہ چاہیے اسرار لا الہ کے لیے. وہ رمز شوق جو پوشیدہ لا الہ میں ہے, نوجوان یاد رکھیں, وہ رمز شوق جو پوشیدہ لا الہ میں ہے, طریق شیخ فقیہانہ ہو تو کیا کہیے, طریق شیخ فقیہانہ ہو تو کیا کہیے. بیاں میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے, تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے. تو آپ نے دیکھا وہ رمز شوق جو پوشیدہ لا الہ میں ہے, طریق شیخ فقیہانہ ہو تو کیا کہیے. بیان میں نقطۂ توحید آ تو سکتا ہے, تیرے دماغ میں بتخانہ ہو تو کیا کہیے. توحید کے تصور میں فقط یہی نہیں کہ آپ ہو اور حق کے نعرے لگائیں, توحید کا تصور فقط یہ نہیں کہ رات بھر لا الہ الا اللہ کی ضربیں کلیجوں پر پڑتی رہے, بلکہ توحید کے حقیقی معنی یہ ہے کہ جس کو ایک جانا, جس کو ایک مانا, اس کے حکم پر بھی تو عمل ہو, اس کے ارشادات پر بھی عمل ہو,
उसकी बातों को भी समझने की कोशिश करें। आपकी फिक्र वहीं आपको रोक रही है। तो इख्तदार एक के लिए है, इख्तियार एक के लिए है, हुक्म एक के लिए है, अम्र एक के लिए है। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मगर वही एक अगर किसी को ये इख्तियार दे दे, वही एक अगर किसी को ये इख्तियार दे दे, अगर वही एक किसी को साहेब अम्र बना दे, तो आपने देखा उस वक्त क्या गुफ्तगू होगी। जाहिर है कि खुदा का हाथ और है, रसूल का हाथ और है। खुदा का हाथ और है और रसूल का हाथ और है। ये गुफ्तगू मैं आपसे एक ऐसे मौकफ पर कर रहा हूं जब आज ही मेरी नजर फंडामेंटल्स ऑफ इस्लाम पर गई और ये आयतुल्ला सरकार मिर्जा मेहदी पुया का एक शाहकार है जो अंग्रेजी में उन्होंने अकायदे शीई के मुतालिक लिखा है। इस ये बाजार में दस्तियाब है। हर अंग्रेजी पढ़े लिखे के लिए ये लाजिम है कि वो इस किताब को अपने पास रखे और अपने बच्चों को पढ़ाए। बाज मकामात पर बहुत आला तरीन काबिलियत रखने वालों के लिए भी इसमें सरमाए फिक्र है और अगर वो समझाना चाहे तो अपने बच्चों को समझा सकते हैं। वहीं से इस फिक्र को ले रहा हूं कि जहां ये बहस छिड़ती है कि अल्लाह का हाथ और है, रसूल का हाथ और है, और अगर कभी मैंने ये कहा कि या रसूल अल्लाह ये आपका हाथ नहीं है, ये तो अल्लाह का हाथ है, तो क्या आप उसको शिर्क कहेंगे? ये आपका हाथ नहीं, अल्लाह का हाथ है, शिर्क कहेंगे? नहीं कह सकते, इसलिए कि खुद खुदा ने कहा कि इन्नल लजीना युबायउनका इन्नमा युबायउन अल्लाह, जो तेरे हाथ बयात कर रहे हैं वो अल्लाह के हाथ बयात कर रहे हैं। इन्नल लजीना युबायउनका इन्नमा युबायउन अल्लाह, जो तेरे हाथ से बैत कर रहे हैं वो अल्लाह के हाथ से बैत कर रहे हैं। कहां है वो खुश्क दिमागी जिसको हमेशा ये फिक्र रहती है कि तौहीद के तसव्वुर में फकत अल्लाह अल्लाह ही हो, तो ये गफलत है, गफलत है। अल्लाह जिसको इख्तियार दे, खुदा का हाथ और है, रसूल का हाथ और है, मगर रसूल के हाथ तो बैत, अल्लाह के हाथ तो बैत फकत, यही नहीं तकरार। तूने वो मुट्ठी मिट्टी नहीं फेंकी, मां रमैता इज रमैता वला किन अल्लाह रमा, तूने वो संग्रेजे नहीं फेंके थे, हमने उन संग्रेजों को फेंका था। तो रसूल के अमल को जो अपनी जात से निस्बत दे, जो ये कहे कि मेरी मोहब्बत का दावा बेसूद है, क्यों परेशान हो रहे हो, क्या मोहब्बत कर सकोगे? भला तुम और मेरा इश्क, तुम और मेरा इश्क कोई तसव्वुर है? कोई तसव्वुर है कि उस इश्क की क्या सूरत होगी? मगर हम भी सुने जा रहे हैं कि ऐसे उस शाग भी जीते हैं दुनिया में जिनको गहरा इश्क है अल्लाह से, मगर कुरान पढ़ने वाले तो उस इश्क को तस्लीम नहीं करते जब तक कि ये आयत पर अमल न हो। قل ان كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله, अगर अल्लाह से मोहब्बत का दावा है मेरी पैरवी करो मेरी, और قل तुम कहो हबीब, अगर अल्लाह की मोहब्बत का दावा है तुम मेरी पैरवी करो। रसूल ने हुक्म दिया, रसूल ने इशारा किया, ये काम हो जाए,
खा वो फौजों को भेजना हो या किसी को अलम देना हो, खा वो बिस्तर पर सुलाना हो या बरात की आयतों का देना हो, कुरान ने कहा मन युतिर रसूल फकत अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसे अल्लाह की इताअत। देखिए इस जुमले को एक मरतबा, इसके अक्स को देखिए। अगर आपकी बातें दुरुस्त हों तो होना तो यूं चाहिए था कि अल्लाह की इताअत करो रसूल की इताअत हो जाएगी। यह भी हो सकता था अल्लाह की इताअत करो रसूल की इताअत हो जाएगी। नहीं, जिसने रसूल की इताअत की, इताअत के लिए हुक्म का लेना है, इताअत के लिए साहेब आमर को देखना है, इताअत के लिए साहेब आमर की जिंदगी को सामने रखना है, इताअत के लिए उस उसवे हसना के साथ साथ आगे बढ़ना है, पहले रसूल का नाम लिया। मन युतिर रसूल फकद अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत। और इसी तरह कल जिस आयत से इस्तदलाल कर रहा था वो आयत अब भी इन आंखों को खोले कि फला व रब्बक ला युमिनूना हत्ता युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम थुम्मा ला यजदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा क़ज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा। नहीं तेरे रब की कसम वो साहिब ईमान नहीं है जब तक कि तुझको अपने मुआमलात में हकम न बना ले, तुझको युहक्किमूका फीमा शजर बैनहुम, और फिर ला यजदू फी अन्फुसिहिम हरजम मिम्मा क़ज़ैता, और जब तू फैसला कर दे तो उनके दिलों पर गरा न गुजरे, व युसल्लिमु तस्लीमा, और तस्लीम करें जो हक तस्लीम करने का है, हकम बनाए। सूरह निसा की आयत, और उससे पहले ही आयत गुजरी। क्या वो आंख खोलने वाली आयत नहीं है? अलम तरा इलल्लज़ीना यज़्ज़ुमूना अन्नहुम आमनू बिमा उन्ज़िल इलैका वमा उन्ज़िल मिन क़ब्लिक। तूने देखा उन लोगों को जिनको ये ज़ाम है, ये लफ्ज़ तो देखिए, जिनको ये ज़ाम है कि वो ईमान लाए जो तुझ पर नाजिल हुआ है, और ईमान लाए उन सहीफों पर जो तुझसे पहले आए। ये उनको देखा तूने, उनका जाम है, और क्या चाहते हैं? युरीदूना अन यतहाकमू इला तागूत, वो तुझे हकम नहीं बना रहे, वो तागूत को हकम बनाते हैं, वो तागूत को हकम बनाते हैं। और हालांकि वो उमेरू अन यकफुरू बिही, हालांकि उनको हुक्म दिया गया था कि तागूत से पहले काफिर हो जाओ। तो आपने देखा तौहीद की मंजिल पर एक इद्दआ है कि पहले काफिर तो बनो। ये मेरी गुफ्तगू है नहीं, नहीं ये कुरान है। फमन यकफुर बिताबूत व यूमिन बिल्लाह फकद इस्तमसक बिल्उरवतिल वुस्का, जो तागूत से काफिर हो और अल्लाह पर ईमान लाए वही मुतमस्सिक है हबले मतीन का उरवा वुस्का का। तो पहले बातिल को तो दिल से निकालो। ये अजीब बात है कि बातिल पर भी ईमान, हक पर भी ईमान, ये कैसे चलेगा? आप जिसको नाहक समझ रहे हैं उसके लिए भी आपने कहा समय ना वो आता ना, और जिसको आप हक समझ रहे हैं उसके लिए भी आपने कहा समय ना वो आता ना। आपने जिसको बुरा समझा कहा रहने दो रहने दो, ये उसी के जलवे हैं, ये उसी के जलवे हैं। जिसको अच्छा जाना उसके लिए भी यही कहा कि हाँ ये भी उसका एक रुख है। तो बुरे और अच्छे की जहां तमीज उड़ जाए,
जहाँ नेक वत की तमीज उड़ जाए, जहाँ हक व बातिल में ये आमेजिश हो कि सब मियाँ के जलवे हैं। तो मैं इस जज्ब को क्या करूं और क्या कहूं, मैं इस विजदान को क्या कहूं, क्या लफ्ज है आपके पास इस विजदानी कैफियत के लिए कि सब उसके जलवे हैं। नहीं, गलत है। अगर ये कुरान वाकई इसलिए आया है कि आप उस पर ईमान रखें तो हर बातिल से आप किनारा कश हो जाए, हर नाहक से आप किनारा कश हो जाए। हक की तरफ आए तो उसी वक्त आए जब ना हक न रहे, बातिल न रहे। नेकी की तरफ आए तो उसी वक्त आए जबकि आप बदी को एलिमिनेट करें। आप नेकी को कैसे पहचानते हैं? हटाइए, यह नेकी नहीं, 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 तो खुद ब खुद नेकी उभरेगी। बिल्कुल उसी तरह बतलाइए यह शर है, यह शर है, यह शर है, यह शर है, तो फिर खैर उभरेगा। मगर ये कैसी बातें हैं कि दिल एक और उसमें दोनों खैर और शर भी, हक और बातिल भी, नेक और बद भी, और कब्जा दोनों का, और फिर उसके बाद तौहीद। तो इससे बढ़कर कोई और शिर्क है? इससे बढ़कर कोई और शिर्क है? हक को भी मानो, ना हक को भी मानो, और भी कोई शिर्क है? ये क्या बात है? खैर को भी मानो, शर को भी मानो, और भी कोई शिर्क है? झगड़ा तो यही था ना कि यजदान अहरमन एक नेकी का खालिक है, एक बदी का खालिक है। झगड़ा तो यही था कि अच्छाई कहीं से है, बुराई कहीं से है। कहा शिर्क है, शिर्क है। यानी अभी तक सही माना में, सही माना में यह तसव्वुर ही नहीं है कि इंसान बुलंदियों पे जाता किस तरह से है। बहुत अजीब गुफ्तगू है। बुलंदियों पे कैसे जाता है? आप मामूली सीढ़ियां चढ़ते हैं किसी बुलंद मकाम की, तो आप कुछ छोड़ते जाते हैं ना, कुछ छोड़ते जाते हैं ना। जितना बुलंद होते जाएंगे आप छोड़ते जाएंगे, जितना बुलंद होते जाएंगे आप छोड़ते जाएंगे, यहां तक के मैं इश्तियाक दोस्त में बढ़ता चला गया, छूटते गए जमीन कहीं आसमां कहीं। मैं इश्तियाक दोस्त में बढ़ता चला गया, छुटते गए जमीन कहीं आसमां कहीं। तो जाहिर है कि बुलंदियों पर अगर जाना है तो पस्तियों को छोड़ना पड़ेगा, पस्तियों को छोड़ना पड़ेगा। पस्ती से भी मोहब्बत, बुलंदी की भी हवस, और भी है कोई शिर्क? आपने देखा इस मंजिल पर पहुंचकर बे अख्तियार कलाम मजीद रहबरी करता जाता है कि देखो मैं यकफुर बिताऊ, हर आन काफिर होते जाओ तागूत से। नहीं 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 नहीं, जैसा कल रात भी अर्ज कर रहा था खालिक दिन हॉल की तकरीर में, सियानत जात यही है, तकवा यही है, हिफाजत जात यही है, अपनी सलाह व फलाह इसी में है कि हम अपने आप को मनवाए दफा से। इस्तिलाह को याद रखिए, दफा से मनवाए, जज्ब से आप मनवा नहीं सकते। आप जज्ब से मनवा नहीं सकते कि जिसने आवाज दी आप चले उधर, आप जज्ब हो गए, जज्ब हो गए
अब वो अपने लिए जो नाम आप तजवीज कर लें, अपने लिए जो नाम तजवीज कर लें कि भाई हम तो रवादार हैं, हम तो हर एक से मेल जोल रखना चाहते हैं, हम तो हर चीज को अच्छा समझते हैं, सब चीजों को अल्लाह ने पैदा किया है, अगर ये कैफियत जज्ब है तो फना है। कानून हयात कानून जज्ब दफा है, कानून हयात कानून जज्ब दफा है, दफा करो ताकि जज्ब कर सको। पानी जज्ब करने के लिए है, पत्थर दफा करने के लिए है, मगर जज्ब करने की जगह दफा और दफा करने की जगह अगर जज्ब हो जाए तो जी न सकोगे, जी न सकोगे। किसी और का गिला न कीजिए, किसी और से शिकायत न कीजिए, और हमको तो आदत ही है फलक पीर से गिले की। फायदा क्या है उससे गिला करके, फायदा क्या है? पहले अपनी जज्बो दफा की ताकतों को तो देखो, अपनी जज्बो दफा की ताकतों को तो देखो कि हमने किसको जज्ब किया, किसको दफा किया। जिसको दफा करना है अगर आपने उसको जज्ब कर लिया, और जिसको जज्ब करना है अगर उसको दफा कर दिया, तो फिर बंदगी कहां है? और फिर ये आपके अख्तियार पे नहीं छोड़ा कि आप किस चीज को जज्ब करें, किस चीज को दफा करें, आपके अख्तियार पे नहीं छोड़ा। बल्कि कहा माकान अल्लाह लियज़र अल-मुमिनीन अला मा अंतुम अलैह हत्ता यमीद अल-खबीथ मिन अत-तय्यिब। अल्लाह नहीं चाहता है और नहीं छोड़ता है साहिबान ईमान को इस हालत में कि खबीस और तय्यब को वह पहचान न सके। अल्लाह साहिबान ईमान के लिए खबीस और तय्यब को वादा कर देता है, मगर इस तरह से नहीं कि हर बंदे के कान में आके मलक कह दे यह हराम है, यह हलाल है, यह नजिस है, यह पाक है, यह ताहिर है, यह गैर ताहिर है। फरिश्ते नहीं कहते वलाकिन अल्लाह। और फिर ये कि वो ना ये करता है कि मा कान अल्लाह लियज़र अल-मुमिनीन अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ अल-खबीथ मिन अत-तय्यिब व मा कान अल्लाह लियुत्लिअकुम अलल-गैब। और न तुमको गैब का इल्म देता है कि तुम खुद बैठे बैठे कहो यह पाक है यह नापाक है, नहीं। लेकिन अल्लाह यश्तबी मिन रुसुलिही मन यशा, खुदा रसूलों में से जिसको चाहता है मुज्तबा कर लेता है। वो कहता है यह खबीस है, यह तय्यब है, यह पाक है, यह नापाक है, यह हराम है, यह हलाल है। तो आपकी पसंद पर हराम और हलाल नहीं है, आपकी पसंद पर नहीं है, यह पसंद उसकी है जो रसूलों में मुज्तबा हो, जो रसूलों में मुज्तबा हो। और वो तय करे, वो तय करे भाई क्या बात है। मुसलमान क्यों गौर नहीं करते? किसी हदीस में ये देखा हलालुल्लाह हलालुन इला यौमिल क़ियामा कहीं है? नहीं, हलाल ओ मोहम्मद हलाल इला यौमिल क़ियामा, हराम ओ मोहम्मद हराम इला यौमिल क़ियामा। जिसको मोहम्मद हलाल करे क़यामत तक हलाल है, जिसको मोहम्मद हराम करार दे वो क़यामत। ये बुनियादी उमूर, ये बुनियादी उमूर। मसले का तकाजा ये है कि आप उसके हर पहलू पर नजर डालें, हर पहलू पर नजर डालें। जाहिर है वो एक है, वो एक है, समद है, अहद है, फर्द है, लम यलिद है वलम यूलद है,
उसका कोई नजीर नहीं है, कोई मिसाल नहीं, और वो एक कादर कुल है, मुख्तार कुल है, वो एक सब कुछ है, मगर वो एक जिस एक को मुस्तफा कर दे, वो एक जिस एक को मुस्तफा बना दे, क्या उसके जिक्र को भी शिर्क बनाओगे? और अगर ऐसा होगा तो अब कलमे को पढ़ते हुए फकत पहला ही जुमला पढ़ो, फकत पहला ही जुमला ला इलाहा इल्लल्लाह। अगर तौहीद को यूं समझते हो कि फकत अल्लाह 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 तौहीद है तो ला इलाहा इल्लल्लाह बस, तो इस तौहीद में नहीं है कोई इलाह मगर इलाह, और बड़े बड़े मुफक्किरीन भी आ जाएं, बड़े बड़े मुफक्किरीन भी आ जाएं। हालांकि तौहीद का अकीदा फिक्र की तखलीक नहीं है, अकीदा तौहीद खुद खुदा एक है। चलिए बहस यहीं पे, खुदा एक है, अफलातून ने कहा था, अरस्तू ने कहा था, सुकरात ने कहा था, किसने कहा था खुदा एक है? अगर आप मुसलमान हैं और यह कुरान, तो ये अब आयतें पढ़ रहा हूं, और जाहिर है कि इन आयतों को सुनिए, सवाब है तिलावत कुरान में भी, तर्जमे के सुनने में भी, और तर्जमे से फायदा उठाने में भी। ये सूरह अंबिया की आयतें, इरशाद हुआ इन्नल्लज़ीना सबकत लहुम मिन्नल हुस्ना उलाएका अन्हुम बादून, वो लोग जिनको हमारी तरफ से नेकियां बढ़ के घेर लेती हैं, वो शोर महशर से दूर रहते हैं। ला यस्मऊन हसीसा, वो जरा सा भी शोर महशर उनके कानों तक नहीं जाएगा जिनको हमारी तरफ से नेकियां बढ़कर घेर लें। सबकत लहुम मिन नल हुस्ना, हमारी तरफ से जिनको नेकियां बढ़ के घेर लें, और ये वो मंजिल होगी कि लाओ यहज़नहुम लाओ यहज़नहुम फज़ाउल अकबर, वो मुसीबत का दिन इनको महजून नहीं करेगा, इनको परेशान नहीं करेगा, जिनको हमारी तरफ से नेकियां बढ़कर घेर लें उनको वो दिन परेशान नहीं करेगा। वो ततलक्काहुमुल मलाइकतु, और मलाइका ऐसे इंसानों के पास आएंगे मुलाकात के लिए और कहेंगे हाजा यौमकुमुल्लज़ी कुंतुम तुअदून, ये आज का दिन तो आप ही का है, यौमकुम मालिक यौमिद्दीन, जरा निगाहों में वसत को दीजिए कि जब देने वाला इख्तियार दे तो लेने वाला इनकार क्यों करे? हाजा यौमकुमुल्लज़ी कुंतुम तुअदून, आज आप ही का दिन है, इसी का आपसे वादा था। आप घबराएं क्यों, परेशान ना हो, आपको फज़ाए अकबर से कुछ नुकसान नहीं होगा, आपको जर्रा बराबर महशर की आवाज नहीं आएगी, न कसूर से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। नहीं, आइए आगे बढ़ के आइए, और आज का दिन आपका है, इसी का वादा था। वो कैसा दिन है? यौम नत्वी समा कतई सिजिल्ले कुतुब कमा बदाना अव्वल खल्क नुईदहु वादन अलैना इन्ना कुन्ना फाइलीन, वो दिन वो होगा कि जबकि हम असमावात को आसमानों को इस तरह से लपेट देंगे जैसे कागज के तूमार को लपेट दिया जाता है। यौमा नतिस समा कतई सिजिल्ले लिल कुतुब,
कमा बदाना अव्वल खल्क नुईदुहु, जैसे कि अव्वल खल्क की हमने इब्तिदा की थी हमको उसी तरह से उसको पलटा देंगे। वादा अलैना, हमारा वादा है, हमारा इन्ना कुन्ना फाइलिंग, हम ऐसा ही करेंगे, इन्ना कुन्ना फाइलिंग, हम ऐसा ही करेंगे। और फिर जाहिर है, जाहिर है कि जब हम ऐसा करेंगे तो हमने उसके साथ ही ऐलान किया है कि लक़द कतबना फिल ज़बूर मिन बाद ज़िक्र अन्नल अर्ज़ यरिसुहा इबादिय्यस सालिहून, और हमने ज़बूर में ज़िक्र के बाद लिख दिया है कि हमारी ज़मीन के वारिस हमारे सालेह बंदे होंगे। इन्न फी हादा लबलागन लिक़ौमिन आबिदीन, इसमें एक पैगाम है इबादत करने वाली कौम के लिए। अब वो पैगाम क्या है? इन फी हादा लबलागन लिक़ौमिन आबिदीन वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिलआलमीन। इन्ना फी हाज़ा लबलागन लिक़ौमिन आबिदीन वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिलआलमीन, नहीं भेजा तुझको मगर आलमीन के लिए रहमत। वो रहमान है, वो रहीम है, रहमानियत और रहीमियत जमा हो तो रहमत है। रहमत के दो जम्बे हैं, या रहमानियत है या रहीमियत है। जहां उमूमियत हो रहमानियत है, जहां खुसूसियत हो रहीमियत है, मगर तू रहमत है। कभी रहमान है कभी रहीम, पहलू में किसी को जगह दे दे रहमान है, वो जज्बा रहमानियत है। और सलमान से कहे मिन्ना अहलल बैत, वो रहीमियत है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, ये मुसलसल आयतें पढ़ रहा हूं सूरह अंबिया की। अब जो गुफ्तगू है वो ये है, मा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम। अब कह दो तुम कह कि रहमत बन के आ रहे हो, अव्वल खल्क हो, उसी तरह से लौटाया गया है तुमको। सारी बुजुर्गियां हैं मगर कहीं ये घबरा न जाए, ये घबरा न जाए। अभी अभी एक को बेटा बना के आ रहे हैं, इसलिए कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम यूहा इलैया, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं मगर वही के साथ। तुम जैसे हैवान हो मगर अक्ल के साथ। तुम जिस तरह के हैवान हो अक्ल के साथ, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं वही के साथ। इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम यूहा इलैया, मेरी तरह वही हुई, मेरी तरह वही हुई। क्या वही हुई? कि हलाल है या हराम है? क्या वही हुई कि मक्का छोड़ दो मदीने आ जाओ? नहीं, इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फहल अंतुम मुस्लिमून, मेरी तरफ वही हुई कि खुदा एक है। या अफलातून की फिक्र नहीं है, या सुकरात की फिक्र नहीं है, या अरस्तू की फिक्र नहीं है, खुद तौहीद वही है वही। यानी खुद एक ने कहा कि मैं एक हूं। शहद अल्लाह अन्नहु ला इलाहा इल्लाहु, वो खुद शहादत दे रहा है कि वो एक है। जाहिर है कि यह गुफ्तगू आगे बढ़ेगी और मैं इस मकाम पर
अगर इस जुमले को टसना छोड़ जाऊं तो मैं जाहिर है कि अपनी तकरीर को नाकाम समझूंगा। इस मौके पर वजाहत की हद तक एक अजीब बात है, इन्नमा अना बशरुन मिसलुकुम, मैं तुम्हारी तरह से बशर हूं, तुम्हारी तरह से बशर हूं साहेब वही। तमाम कुरान में देखिए कहीं किसी मकाम पे ये कहा तुम मेरी तरह बशर हो? मैं तुम्हारी तरह बशर हूं, तुम मेरी तरह बशर नहीं हो। अगर किसी से ये कहता कि तुम मेरी तरह बशर हो तो वही दाखिल हो जाती। इन्नमा बशरुन मिस्लुकुम, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं, तुम मेरी तरह नहीं हो, तुम मेरी तरह नहीं हो। मेरी उस मंजिलत पाने के लिए बहुत सी पस्तियों को छोड़ना पड़ेगा, बुलंदी फिर बुलंदी फिर बुलंदी, उलू उलू उलू, यहां तक कि वो अली हो जाए। तो कह सकता हूं मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी रहमतुल्लाह अलैह यकीनन हमारे शुक्रिया के मुस्तहक हैं, सही बुखारी शरीफ इस मुश्किल को आसान कर दिया इस फजीलत को लिख के कि किसी और के लिए नहीं कहा, किसी और के लिए नहीं कहा, यह कहा कि अंता मिन्नी अंता मिन्नी, तू मुझसे है, समझ में आने वाली बात है। चचा का बेटा है, बेटी का शौहर है, नवासों का बाप है, मेरे नाम से सिलसिला है, लेकिन अना मिन का मैं तुझसे हूं। देखा यह किसी और के लिए नहीं है, यह अना बशरुन मिस्लुकुम की मंजिल पर सारी कायनात है, अंत मिन नहीं, वो आना मिनका की मंजिल पर एक है, एक है, और ऐसा एक कि जिसने बुलंदी ही बुलंदी और आज ही आज रफअत ही रफअत की फिक्र की, पस्तियों से मुंह मोड़ा, पस्तियों से मुंह मोड़ा और यह बतलाने की कोशिश की कि जो रसूल ने कहा था उसी पे अमल होगा, उसी पे अमल होगा। मैं मसलहतों की इताअत नहीं करता, मैं रिसालत की इताअत करता हूं। मैं मफाद वक्त की इताअत नहीं करता, मैं मर्जी मौला की इताअत। तो आपने देखा इस तरह से बाप को रूशनास किया, अंतमिन्नी वो अनामिन, फिर बेटे को रूशनास किया, हुसैन उन मिन्नी वो अनामिन होता, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन। और यह हकीकत है, यह हकीकत है, आपका यह इज्तिमा खुद गवाह है कि जिक्र हुसैन ने आपको जात रिसालत से कितना नजदीक कर दिया। यह इज्तिमा गवाह है कि याद हुसैन ने आपको कहां तक इत्तबाए रसूल की मंजिल पर पहुंचाया, आप कहां तक हक बीनो हक गुओ हक अंदेश है, इसका अंदाजा खुदा आपका दिल देगा और देखने वाले अंदाजा लगाएंगे कि कहां तक यह जिक्र मुफीद हो रहा है। हुसैन हुसैन अल्लाह का एक बंदा है, हुसैन मोहम्मद का नवासा है,
फातिमा का बेटा नबी नहीं है। इत्तेफाक से आज ही अखबार में एक बयान देख रहा था यहाँ के क्रिश्चियन लीडर का, मिस्टर लूबो का। उन्होंने मनाहियात के मुतालिक बहुत कुछ हमदर्दियां जाहिर की हैं कि मुहर्रम में भी शराब खाने बंद नहीं होते और ये नहीं होते और ये ताइशात जारी हैं। जाहिर है कि आवाज हर मुसलमान की आवाज है, उन्होंने भी ये आवाज लगाई है और हम हर मजलिस में तकरीबन यही अर्ज कर रहे हैं कि देखो जज्ब करने की जगह दफा ना करो, दफा करने की जगह जज्ब ना करो। जज्ब व दफा के कानून में ये सारी बहस आ चुकी, मगर उन्होंने आखिर में एक जुमला लिखा है जिसके मुताल्लिक कहना चाहता था कि क्रिश्चियंस हुसैन को नबी नहीं जानते। तो जरा सा शायद उनको धोखा हो गया, हम भी नबी नहीं जानते। मुसलमान हुसैन को नबी नहीं समझते, मुसलमान नहीं समझते, शिया नहीं समझते। नबूवत खत्म हो गई, नबूवत खत्म हो गई, मगर जरूरत उस सिलसिले की है जो उस हुक्म नबूवत को हर दौर में मुहकम करता जाए। जरूरत उस सिलसिले की है कि जिसके लिए रसूल कहे आना मिन हुसैन, मेरा नाम उससे है, मेरा पैगाम उससे है, मेरी हस्ती उससे है, मेरा वजूद उससे है। मतलब ये कि हटा लो करबला को तारीख इस्लाम से। मेरे इस इशारे को आप समझे, हटा लो करबला को तारीख इस्लाम से तो रहेगा क्या? हटा लो करबला को तारीख इस्लाम से तो रहेगा क्या? वही अय्याशी, वही मैनोशी, यही है ना जिसका आज गिला किया जा रहा है दूसरे लीडर्स की तरफ से भी, सही है। मगर करबला ने आगे बतलाया कि देखो अगर इख्तदार वक्त किसी चीज को हलाल कर दे और अगर मोहम्मद अरबी उसको हराम करार दे तो जब तक हम या हमारी औलाद बाकी है वो हुक्म पैगंबर बाकी रहेगा, वो हुक्म पैगंबर बाकी रहेगा। अब ये कि जद पे हम आ जाएं, अब ये कि हम तीर और पैकान का निशाना बने, अब ये कि हमसे कुर्बानियों का मुतालबा किया जाए, हम हाजिर हैं, हम तैयार हैं, हम पीछे नहीं हटे। और अगर वाकई दुनिया ये चाहती है कि करबला को समझे और उसके पास कोई जरिया न हो समझने का, तो जाहिर है कि ये आपके खिदमतगार इसीलिए यहां जमा है कि इस पैगाम को आम करें और बतलाएं कि करबला क्या है। करबला क्या है? यगाने चंगेजी ने कहा था डूब कर पार उतर गया इस्लाम, आप क्या जाने करबला क्या है? डूब कर पार उतर गया इस्लाम, आप क्या जाने करबला क्या है? हुसैन मजलूम, हुसैन मजलूम। और आवाज बुलंद हो रही है, कोई है मेरी मदद करने वाला? कोई है मेरी मदद करने वाला? ये दो चार जुमले अब मुझ में ताकत नहीं। कोई है मेरी मदद करने वाला? बहन ने भाई की आवाज को सुना और एक मर्तबा तड़प गई, तड़प गई और फिज्जा से कहा, फिज्जा क्या मेरे बच्चे नहीं है?
मेरे बच्चे आका के सामने नहीं आए, कभी भी हैं और बच्चों ने कमरे कस लिए, नीमचों से सजे हुए हैं, हथियारें साथ हैं, मगर जब कभी बच्चे कदमों पर सर झुकाते हैं आका के, तो आका बच्चों को उठा के सीने से लगाते हैं, कहते हैं अरे बहन की निशानियां हैं। बहन की निशानियां हैं। अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार, अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार मक्के तक आए थे छोड़ने के लिए, उनको आरेदा था, उनके पैर इस काबिल नहीं थे कि वो खड़े हो सके, वो अपने पांव पर जोर नहीं दे सकते थे, उनके लिए कुर्सी का इंतजाम था। आका के करीब आए, बमुश्किल खड़े हो गए। गुलामों ने रहा दिया, आका ने कहा अब्दुल्ला बैठ जाओ। कहा नहीं आका, बड़े फरीजे को अदा करना। कहा क्या फरीजा है? बच्चों को लाके आका के अतराफ सदके कर, सदके कर दिया। कहा फरजंदे रसूल मैं नहीं रहूंगा, ये बच्चे रहेंगे। मौला इन बच्चों को न रोकिए मौला। अरे रह गए तारीख मक्तल हुसैन में दो बच्चे, 8 और 9 बरस के दो बच्चे तारीख मक्तल हुसैन में रह गए। और जब काफिला लुट के आया और दिनों जनाबे ज़ैनब जब अपने घर नहीं गई और अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार रोज आते बैठते आबिद बीमार की मिजाज पुर्सी करते और फिर घर जाते, एक दिन आबिद बीमार ने कहा क्यों अब्दुल्ला कुछ कहना है? अर्ज किया फरजंद रसूल आखिर वो शहजादी का घर है ना, क्या बीबी वह नहीं आएंगी? हजरत सैयद सज्जाद फूफी के पास आए। कहा फूफी अम्मा आप अपने घर क्यों नहीं जाती? थोड़ी देर के लिए जाइए, अब्दुल्ला को बड़ा इंतजार है। तो रो के कहा जिसका घर उजड़ जाए उसका घर कहाँ है? भाई मर गया, अब क्या करूं जाके? कहा नहीं फूफी अम्मा जाइए। कहा अच्छा बेटे तुम इमाम हो, जाऊंगी। जनाबे ज़ैनब गए, अब्दुल्ला इब्ने जाफर तैयार ने बड़ी हसरत से बीबी को देखा और कहा शहजादी अब तो आप पहचानी भी नहीं जाती। शहजादी अब तो आप पहचानी भी नहीं जाती। फरमाया अब्दुल्ला, अब्दुल्ला जिसका भरा घर उजड़ जाए उसको क्या पहचानोगे? मगर बताओ अब्दुल्ला, अब्दुल्ला बताओ तुमने मुझे क्यों बुलाया? ये पूछने के लिए बुलाया था कि बच्चों का क्या हुआ? अब्दुल्ला ने मुंह पे तमाचे मारे, कहा नहीं बीबी गुलामों का क्या देंगे? शहजादी खुश हो गई, खुश हो गई कि बाप ने इस जिक्र को मुनासिब न जाना। क्या अब्दुल्ला क्या तुम ये कहने के लिए, ये पूछने के लिए बुलाए थे कि क्यों ज़ैनब तू दरबार में नहीं? क्यों ज़ैनब तेरे बाजुओं में रस्सी बंधी? क्या नहीं बीबी, नहीं बीबी इसलिए अभी नहीं बुलाया। क्या अब्दुल्ला फिर क्या बात है? कभी भी फकत इतनी भी बात है कि मेरा इमाम बड़ा गुयूर था, बड़ा शुजा था, बीबी फकत इतना बतलाओ कि मेरा सरदार करबला में लड़ा कैसे?